हे गाइस, गुड मॉर्निंग। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज मैं लेके आया हूँ एक बहुत ही मज़ेदार चीज़ जो कि आपको देखने में बहुत मज़ा आने वाला है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स गो गाइस। तो मैं लेके आया हूँ ये लैंड रोवर डिफेंडर। यहाँ पे आपको दिख गई होगी लैंड रोवर डिफेंडर। बहुत ही खतरनाक गाड़ी है भाई साहब। अभी आपके सामने इसका रिवील करेंगे। इसका रिवील हो चुका है। और ये बाहर ये मैंने मंगवाई है कैंपिंग मॉडल, ठीक है। इसके तो बहुत सारी एक्सेसरीज भी आई है, वो मैं आपको दिखाता हूँ, रुको। नंबर 1 ये है इसका फ्यूल का पंप। यहाँ पे 2 ऐसे फ्यूल के पंप्स लगे हुए हैं जो कि हमने ऐसे लगा दिए हैं। मैं आपको पूरा असेंबल करके भी दिखाऊंगा। और थोड़ी यहाँ पे ऊपर जो जगह है ना, उसके लिए भी बहुत सारी चीज़ें आई हैं। जैसे निकल जाओ भाई, हो गया, हम देखो। सो बेसिकली ये कैंपिंग मॉडल कार है। सो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये जो 4 ऐसे होल है ना, उसके लिए है ये छोटी सी बॉटल्स जो कि गैस की बॉटल्स होती है। अबे ऊंची हो रही है यार ये तो। ये ऐसे फिट हो रहा है, अब देख सकता हूँ। यहाँ पे स्टैंड है तो हम इसको अटैच कर सकते हैं इजीली। ये यहाँ पे इसका सर्फ बोर्ड दिया है छोटा सा। मेरे को तो काम नहीं लगेगा क्योंकि मेरी साइज़ तो आपको पता ही है भाई, बहुत बड़ी है। तो ये तो बहुत छोटा है। ये भी शायद खुलता है यार। ये ट्रैवल लिखा हुआ है यहाँ पे, लैंड रोवर का लोगो भी दिया है। तो इसको हमको लगाना है ऐसे। फिर एक ये बचती है, ये है सूटकेस। अबे ये सूटकेस देखो कैसी होती है, ऐसे नीचे व्हील्स होते हैं। तो ये रही हमारी सूटकेस। तो ये सूटकेस खुलती भी है। अबे ये तो पूरा ही बाहर निकल गया। ये हमारी सूटकेस अंदर से बहुत छोटी है जो कि, लेकिन भाई एक चीज़ को काम है, होगी इन दो कॉकरोचीज को ये काम लगेंगे। तो इसको भी कैसे फिट करनी है ये मेरे को तो नहीं पता। एक बार ट्राई करते हैं हम। फिट हो गई भाई। ये स्पेयर व्हील दिया है, वो हर कार में होता है। यहाँ पे ऊपर एक और होल दिया है स्पेयर व्हील को रखने के लिए। ये फिट हो गया। अभी ये कहाँ पर टिकाएगा ये समझ में नहीं आ रहा। इसको हम ऐसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे भी रख लेते हैं और ये बहुत आराम से चलती है। ये देखो आराम से स्मूथली चलती है। ये डिफेंडर 110 ब्लैक कलर। आपको लेनी है तो ये अमेज़ॉन में मिलती है। ये सिर्फ मैंने इसकी हेडलाइट्स ऑन की है। ये इसकी बैक लाइट्स है, ऑन हो चुकी है। और ये मैंने अभी म्यूज़िक में बजाऊंगा, देखना। इसको प्रेस करने से ट्रिप पे निकल जाओ भाई, इसको लेंगे, बहुत मस्त है। और ये इसका बोनेट भी खुलता है क्या? हाँ ये बोनेट भी खुलता है इसका। ये खुल गया। ये इसका बोनेट L6 इंजन दिया हुआ है। मैं सारे आपको इसके डोर्स वो सब ओपन करके दिखा देता हूँ। मुझे इसका ना ये डिक्की वाला डोर बहुत सेटिस्फाइंग लगा और बहुत अच्छा भी लगा। पूरी गाड़ी भाई मेटल की है। यहाँ पे बॉक्स में ना, यहाँ पे देखो, यहाँ पे इतना बड़ा लिखा हुआ है 6+। तो अगर भाई छोटे बच्चों ने से टंग करके माथे में मार दिया तो दिक्कत हो सकती है। ये एक शवल का बॉक्स जो कि आता ही, आप ले सकते हो, ऑप्शनल है। यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे एक छोटी सी लैडर दी हुई है। तो इसको आप बंद कर सकते हो, खोल सकते हो और वो सब कर सकते हो। ये बंद हो गया, ये हमने खोल ली। तो अभी ये इसको हम धीरे धीरे बंद करते हैं। एक ये इसकी जो ये बॉक्स है ना गाइस, इसमें से ये छोटी सी शॉवल भी बाहर आती है।
अगर भाई कहीं पर ट्रिप पे गए हो, खुदाई बुदाई करनी है तो किससे करोगे? इससे करोगे। और भाई ये मेरा रियल लाइफ में लेना तो ड्रीम है, लेकिन कब लेंगे पता नहीं। सो आई होप आपको ये ब्लॉग पसंद है तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।